हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कपसिल्स के बारे में, जो कि 35 रुपये में 10 टेबलेट आती है, जो कि गले की खराश खांसी के लिए सबसे बेस्ट और सटीक चीज़ है। इसकी मार्केटिंग की बात करूं तो सिप्ला हेल्थ द्वारा इसकी मार्केटिंग की गई है। इस टेबलेट को दिन में 2 से 3 बार आपको इसको खाना है। याद रखें, इसको मुंह में ही रखना है। आपको लंबे समय तक इसको मुंह के अंदर रखेंगे तो ये गले की खराश को धीरे धीरे करके ख़त्म कर देगी। खांसी और गले की खराश के लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन है, जो कि ऑरेंज फ्लेवर में आती है। अगर आपको खराश से जल्दी आराम चाहिए तो आपको इसको खाना पड़ेगा।